So now in this lecture, basically what we will try to do is we will try to develop a very simple login application, and we will try to see what are the basic requirements of creating a simple application, basic login application, and it will allow us to create multiple components and see an event on a button that when you click on a button, our data is read from our information. Obviously for a login means that we have a database at the backend. We will not go into the database yet now, just a simple first application. So it's not supposed to be very complex. Okay. So this is where we had left off. Let's continue from here. What I will do is I will delete all these components for now, and I will start from the fresh. So I will just right click on my component tree, right click, delete, and right click, delete. So we have a fresh application available for us. We had already created our project name. If I increase, we have already created this. ठीक है, तो ये already हमारे पास बना बना मौजूद है. अब हम आके fresh application बनाना शुरू करते हैं. Blank canvas हमें मिल गया. कंपोनेंट्स के अंदर आए तो एक कंपोनेंट मौजूद है कंस्ट्रेंट लेआउट का. ठीक है, लेआउट्स के ऊपर मैं तफसील में बाद में जाऊंगा कि हाउ दीज डिफरेंट लेआउट्स वर्क. लेकिन दिस इज लाइक एन एम्प्टी स्लेट, कि आपकी एक एम्प्टी स्लेट आ गई. व्हेन वी वर्क विथ एंड्रॉइड इट नीड्स समथिंग कॉल्ड लेआउट, और इवन इनफैक्ट इफ यू आर डेवलपिंग अ जीयूआई एप्लीकेशन फॉर एनी विंडोज एज वेल, लेआउट्स आर समथिंग दैट अलाउज अस टू अंडरस्टैंड दैट हाउ आवर कंपोनेंट्स आर गोइंग टू बी स्ट्रक्चर्ड placed on our user and screen, so that when the screen size changes, our components are organized correctly. Remember, when you develop application for Windows, it's a different concept. But when you develop application for mobile phones, you have to be aware that every mobile phone almost now has a different screen size. Every company has a different screen size, different resolution, different width and height. So we need to be careful about our layout structuring so that our application remains same regardless of the screen size. Okay. For that purpose, we use different form of layouts. By default, we started with constraint layout in 2021 version. In previous version, there might be a different layouts. In the latest 2021 that we will download, the default version we will get is constraint layout. I will explain the constraint layout as now. Okay. So we start with first thing. What I want is main heading. So I go inside my text, click on text view, click and drag and drop text view here. Mera text view component ban gaya. But it's very small. Maine keh raha hu, it should be a little bit bigger because supposed to be my heading. So I will come into my attribute. If attributes are not visible to you, see this button is here. So you click on this, to aapka attribute panel jo hai, wo visible ho jayega. Within this attribute panel, we get an ID. Ki aapke text view ki ID kya honi chahiye. Maine text view 2 rakha hua hai filhal. ठीक है. इफ यू स्क्रॉल डाउन, डिक्लेयर्ड एट्रीब्यूट्स का एक पैनल है विच इज हिडन. इफ आई क्लिक ऑन दिस, इट विल गिव मी द टेक्स्ट व्हाट इज सपोज टू बी डिस्प्लेड हियर. तो मैंने यहां पे कह दिया बीएस सॉफ्टवेयर इवनिंग लॉगिन ऐप. ओके, तो ये मेरा टेक्स्ट यहां पे नजर आ गया, बट ये बहुत छोटा स्मॉल नजर आ रहा है. मुझे इसका फॉन्ट बड़ा करना है. हाउ डू वी इंक्रीज द फॉन्ट? So I again scroll down and कहीं ना कहीं मेरे पास इसकी additional attributes हैं. For example, common attributes में आ गए. तो ये text यहाँ पे भी मौजूद है. Text के आगे ये एक icon दिया हुआ है छोटा सा. This indicates कि अगर मैं इसको control A, control C करके paste कर दूँ, तो ये tooltip कहलाता है कि जब cursor इसके ऊपर आएगा तो क्या नजर आना चाहिए. तो ये tooltip के ऊपर आया था, तो मैंने same चीज paste कर दी. Then text appearance की एक tab है जो कि आपकी sometimes hidden भी हो सकती है, और इसको आप क्लिक करोगे इस एरो के ऊपर तो ये टेक्स्ट व्यू आपकी अवेलेबल हो जाएगी. ठीक है, अगर नजर आ रही है तो बहुत अच्छी बात, नजर नहीं आ रही तो ये एरो दिया हुआ है, जिसका मतलब ये कि समटाइम्स ये हिडन भी हो सकती है. मे बी फर्स्ट टाइम आप चला रहे हैं, आपके हिडन होगी. तो हमने इस भाई पे क्लिक कर दिया, विंडो हमारी ओपन हो गई. अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आके हमने देखना टेक्स्ट साइज दिया हुआ है 14 SP करके. मैंने कह दिया 14 बहुत छोटा है, फॉर एग्जाम्पल 25 SP कर देते हैं. आई प्रेस एंटर, तो नाउ यू नोट आपका टेक्स्ट फॉन्ट साइज बड़ा हो गया. मैंने कह दिया लेट्स इंक्रीज इट लिटिल बिट मोर, 30 SP कर देते हैं. तो ये थोड़ी और बड़ी हो गई. मैंने इसको उठा के स्क्रीन पे पोजीशन कर दिया. बस नीचे इसको बोल्ड करना है तो बोल्ड कर देंगे हम, तो थोड़ा सा बोल्ड हो जाएगा. आप फॉन्ट साइज, फॉन्ट स्टाइल, टाइप फेस वगैरह सेटिंग कर सकते हैं. हमने कहा मेरे लिए फिलहाल यही चीज बेहतर है. ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज हमने दे दी SP. व्हाट इज SP? SP स्टैंड्स फॉर स्केल इंडिपेंडेंट. नाउ ये टेक्स्ट साइज के साथ इस्तेमाल किया जाता है. हम जब वर्ड के अंदर काम करते हैं तो भी फॉन्ट्स आता है पॉइंट्स में. हम नॉर्मल जब वेब ऐप पे काम करते हैं तो हम पिक्सेल्स पे काम करते हैं.
जब हम एंड्रॉइड पे आते हैं तो एंड्रॉइड कहता है कि अगर आपने पिक्सल यूज किए तो भाई हर स्क्रीन का पिक्सल साइज अलग, हर स्क्रीन साइज अलग, तो अब मैं कैसे उसको कंपेटेबल बनाऊं कि एक छोटे मोबाइल पे भी सेम नजर आए, एक छोटी सी बड़ी स्क्रीन पे भी सेम नजर आए. सो फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैव टू फोन्स हियर, तो एक की स्क्रीन छोटी है एक की बड़ी है, बट आई वॉन्ट माई ऐप टू लुक एग्जैक्टली सेम स्टाइल ऑन बोथ, तो उसके लिए एंड्रॉइड ने अपना एक सेटअप बनाया और उसने एसपी यूनिट दिया, स्केल इंडिपेंडेंट, ठीक है. तो ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा आपकी स्क्रीन के ऊपर. तो एंड्रॉइड के अंदर टेक्स्ट साइज के ऊपर हम एसपी का फॉन्ट यूनिट यूज करते हैं. ये मेरे पास एसपी बन गया. नोट के इफ आई कम इनसाइड द कंपोनेंट ट्री, आपका कंस्ट्रेंट के अंदर ये चीज आ गई. तो कंस्ट्रेंट पहले आया, ये एक मेन लेआउट आ गया, इस लेआउट के अंदर मैंने ये चीज डाली. अब यहां पे इफ यू नोट के देयर इज अ रेड बॉक्स हियर, इफ आई डीसेलेक्ट तो यहां पर रेड आ गया. मैं इस कंपोनेंट को सेलेक्ट किया, ऊपर आ गया तो यहां भी एक छोटा सा ये कंस्ट्रेंट विजेट आ गया, इसके नीचे रेड लाइन आ गई. ये टेक्निकली एरर बता रहा है. अब हाउ कंस्ट्रेंट वर्क्स, कंस्ट्रेंट आर लाइक अ लेआउट दैट विल, क्या कहते हैं उसको, बाउंड योर कंपोनेंट लोकेशन विथ द मेन कंस्ट्रेंट लेआउट पैनल. कि आप जो कंपोनेंट बना रहे हो उसकी मैं स्प्रिंग की तरह होते हैं, ठीक है, व्हाट वो एक लेआउट के साथ फिक्स कर देते हैं कि यार आपका जो कंपोनेंट है इस वक्त आपने यहाँ पे तो रख दिया, लेकिन ये किस तरह से मैं फिक्स करूं, तो इसको लिए वो कंस्ट्रेंट का वर्ड यूज करता है. कंस्ट्रेंट में हम क्या करते हैं, हम इसको फॉर एग्जाम्पल, मैंने इसको थोड़ा नीचे ले आता हूं, मैं इस एरो पे क्लिक किया, जैसे ही कर्सर इसके ऊपर रखा तो देखो उसका चेंज हो रहा है सर्किल, ड्रैग किया और ऊपर ड्रॉप कर दिया तो ये फिक्स हो गया. एंड नाउ इफ आई लुक एट द कंस्ट्रेंट विजेट, तो इसकी जगह पे नंबर आ गया. दिस इंडिकेट्स कि मैंने इसको फिक्स कर दिया कि ये हमेशा स्क्रीन के टॉप जीरो पॉइंट से स्टार्ट होगा. इसी तरह से मैं इसको ड्रैग करके लेफ्ट कर दूंगा तो ये लेफ्ट पे फिक्स हो गया और यहाँ पे अब जीरो आ गया. यही चीज मैं यहां से भी कर सकता हूँ, क्लिक किया तो ये राइट पे आके फिक्स हो गया 70 पिक्सल्स. मैंने कहा यार इसको थोड़ा सा इधर कर दो, 70 पिक्सल्स पे नहीं, फॉर एग्जाम्पल लेफ्ट पे भी जीरो आ गया तो इसको मैंने 20 कर दिया, एंटर प्रेस किया, ठीक है, तो अब वो आराम से 20 पिक्सल यहां से छोड़ के स्टार्ट होगा. मैंने कहा थोड़ा और हो जाओ तो वो थोड़ा और होके यहां से स्टार्ट हो गया. इसी तरह से मैं नीचे आ गया तो सीधे दिस एरो इज ड्रॉपिंग, इसको उठा के मैंने नीचे से ड्रॉप कर दिया. Oops, again, हाथ छूट गया था मेरा, मैंने नीचे से आके ड्रॉप कर दिया. अब ये जो आपको नजर आ रहे हैं, these are known as springs. Basically, वो constraint कर देता है. इसका logic बहुत simply मैं इस तरह से explain करता हूं कि if I have one pen and I need to find another pen जो मेरे पास नहीं है, ठीक है, चले मैं मोबाइल को यूज करता हूँ. कंस्ट्रेंट का कॉन्सेप्ट ये कि ये मेरी स्पेस आ गया, मैंने इसको इसके साथ बाउंड कर दिया, पर ये फिजिकल हुआ, मैंने फिजिकल नहीं किया, दोनों को अलग अलग रखा है. दिस ऑब्जेक्ट हैज बीन कंस्ट्रेंट टू दिस ऑब्जेक्ट, अब जहां ये ऑब्जेक्ट जाएगा ये ऑब्जेक्ट भी उसको फॉलो करेगा. ये दोनों फिजिकल कनेक्शन नहीं है, एक वर्चुअल कनेक्शन बन गया दोनों के दरमियान, ठीक है. अब ये दोनों वर्चुअल कनेक्शन ऐसे बिहेव करेंगे कि जहां पे ये ऑब्जेक्ट मूव करेगा ये ऑटोमेटिकली उसके साथ मूव करेगा, ओके. इसको वो मेंटेन करता है यूजिंग समथिंग कॉल्ड स्प्रिंग्स का. तो ये समझे कि यहां से स्प्रिंग्स आ गए, मैंने इसको कहा यार ऊपर नहीं, ये आराम से नीचे आ जाए. अब होगा ये कि कोई भी स्क्रीन साइज होगी इसकी लोकेशन इन कोऑर्डिनेट्स के हिसाब से ऑटो एडजस्ट हो जाएगी, वो स्प्रिंग के तरह बिहेव करेंगे ना, स्प्रिंग एडजस्ट खींच रहे होते हैं तो स्क्रीन साइज छोटी बड़ी होगी ना, तो स्प्रिंग खुद ही एडजस्ट होके उसको उसमें ले आता है. इसीलिए कंस्ट्रेंट लेआउट समटाइम्स वर्क वेरी एफिशिएंटली फॉर अस. इसको उठा के इसको उठा के मैंने थोड़ा सा स्क्रीन के सेंटर पे कर दिया कि यार ये यहां पर हो जाए, ओके. इसको हमने 20 कर दिया था, आई थिंक इसको हम कर देते हैं 40, ये थोड़ा सा और इधर आ गया. फिर इसके बाद मुझे यहाँ पे जो है ना एक इमेज ऐड करनी है, तो मैं आ जाऊंगा विजेट्स के अंदर, तो इमेज आ गई. अब इमेज ऐड करने का पहले शर्त ये कि आपके पास इमेज ऑलरेडी एंड्रॉइड में लोड होनी चाहिए, ठीक है. तो इमेज लोड करने के लिए मैं क्या करता हूँ कि अपने आ जाता हूँ ब्राउजर के ऊपर, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखी हुई है. सो फॉर एग्जाम्पल मैं लॉगिन सिस्टम बना रहा हूँ, तो मेरे पास ये एक इमेज आ गई है, ये मैंने एक इमेज लॉगिन की, या बल्कि ये वाली बेटर है, ठीक है. मैंने इमेज उठाई, कंट्रोल सी किया, नेट से कोई भी इमेज आप डाउनलोड कर ले. यूजली फिर आप अपनी प्रोफेशनल ऐप बनाते हैं तो आप अपना लाइकॉन लोगो वगैरह सारी इस पे दे सकते हैं. मैंने ये वाली इमेज उठाई, मैं अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में वापस आ गया. अब मैं आ जाऊंगा रिसोर्सेज में, दिस इज एन एडिशनल रिसोर्स. तो मैं ड्रॉबल के फोल्डर के अंदर आया,
राइट क्लिक करके पेस्ट कर दिया या कंट्रोल वी कर दिया यहां पे, ठीक है। जो ही कंट्रोल वी करूंगा तो मुझसे पूछेगा कि यार जो फोल्डर आप इमेज पेस्ट कर रहे हो उसको आप ड्रॉबल के अंदर ही रखना चाह रहे हो। मैंने कहा हाँ भाई इसी के अंदर रखो, ड्रॉबल 24 के अंदर नहीं, ड्रॉबल के अंदर, ठीक है। तो यू विल नोट कि वो आपको एक और विंडो आ गई कि भाई मैं कॉपी कर रहा हूं इसी नाम से कॉपी करूं। मैंने कह दिया यस। ख्याल ये रखना है कि इसमें स्पेस ना हो और ये स्मॉल लेटर्स में हो, स्पेस ना हो स्मॉल लेटर्स में हो। जो फाइल आप एडिशनल इंपोर्ट कर रहे हो उसमें स्पेस ना हो, इमेज है जेपीजी होनी चाहिए और स्मॉल लेटर्स में हो। क्लिक ओके कर दिया तो आपकी फाइल इंपोर्ट हो गई, सिंपल एज दैट। कोई भी इमेज इंपोर्ट करने के लिए आपको कॉपी और पेस्ट करना है ड्रॉबल फोल्डर के अंदर, ठीक है। तो वो इमेज आपकी इंपोर्ट हो जाएगी। तो कॉपी किया डेस्कटॉप से कंट्रोल सी, यहां पे आके पेस्ट किया, पूछेगा ड्रॉबल के अंदर रखूं, इसी फाइल नेम से रखूं, अगर कोई और फाइल नेम है तो आप रीनेम करके बता देना। आपकी इमेज इंपोर्ट हो गई। अब हम विजिट्स में आएंगे, इमेज व्यू के अंदर गए, ड्रैग एंड ड्रॉप द इमेज हियर। अब मुझसे वो पूछ लेगा कि भाई कौन सी इमेज दूं मैं, आप तो इमेज डालना चाह रहे हो, इसीलिए पहले इमेज कॉपी करना लाजमी है, ठीक है। तो मैंने कह दिया यार ये वाली इमेज थी, मुझे ये इमेज चाहिए, क्लिक किया ओके, तो आपकी इमेज इंपोर्ट हो गई बेहतरीन नमूने से। अब इसको कंस्ट्रेंट करना लाजमी है, ठीक है, वो स्प्रिंग्स लगाना लाजमी है ताकि उसको पता चले कि यार स्क्रीन साइज जब चेंज हो इसकी लोकेशन मैंने कैसे एडजस्ट करनी है। तो कंस्ट्रेंट लेआउट या कंपोनेंट्स को डालने का सिंपल आपका ये कि कंपोनेंट्स ड्रैग एंड ड्रॉप किया फिर कंस्ट्रेंट लगाया। तो जब मैं इसको यहां पे लाके रखा कि यार मुझे कहा इधर होनी चाहिए, ये मेरे पास इसकी स्क्रीन आ जाएगी। अब मुझे इसको फिक्स करना है, तो मैं एट्रीब्यूट एडिटर खुला हुआ है, ये बटन्स पे क्लिक करके कर सकता हूं या यहां से भी कर सकता हूं। अब मुझे स्प्रिंग इसकी नजर नहीं आ रही, मैंने इस प्लस पे क्लिक कर दिया तो वो 2 pixels के गैप के साथ आ गई। मैंने कह दिया 2 भी नाउ 0 हो जाए, तो इसको उठा के मैंने 0 कर दिया क्योंकि मेरी इमेज के अंदर ऑलरेडी व्हाइट एरिया दिया हुआ था, ठीक है। तो ये 0 पे कंस्ट्रेंट हो गया। अभी भी यहां पर रेड एरिया है, यहां पर है, तो एरर आपको बता रहा है कि नॉट हॉरिजेंटली कंस्ट्रेंट। शर्त ये कि एक वर्टिकल एक हॉरिजेंटल कंस्ट्रेंट करना कंस्ट्रेंट में लाजमी है, ठीक है। तो एक हमने वर्टिकल कर दिया, इसी तरह से एक मैंने हॉरिजेंटल कर दिया, इसको भी मैं हॉरिजेंटल कर देता हूं लेफ्ट साइड से राइट से। तो अब ये 0-0 के ऊपर बाउंड्री फिक्स हो गई। तो नो मैटर हाउ बिग द स्क्रीन गोज, ये इमेज मेरी ऑटोमेटिकली उसके बॉर्डर के साथ टॉप के साथ एडजस्ट हो जाएगी, समझ में ही बात, बेस्ट हो गया। अब विड्थ को मैं नहीं कर रहा ताकि अगर स्क्रीन में लंबी भी हो रही है छोटी भी हो रही है ये टॉप 3 कॉर्नर्स के साथ फिक्स रह जाएगी। सो नाउ वी मूव फॉरवर्ड, मेरा बेसिक ऐप बनना शुरू हो गई। अब आ जाते हैं लॉग इन है भाई, तो टेक्स्ट पर आ जाते हैं, ठीक है। कॉमन में हम टेक्स्ट पे दे देते हैं, एक हमने दे दिया टेक्स्ट व्यू। मैंने टेक्स्ट व्यू में आके यहां पे लिख दिया कि भाई ये मेरे पास टेक्स्ट व्यू होना चाहिए, ठीक है। और क्या यही बना देते हैं, ठीक है। इस टेक्स्ट व्यू पे चले गए। अब यहां पे फॉन्ट थोड़ा कम नजर आ रहा है, आई कैन जूम इन टू इट, ये इतना ही नजर आना चाहिए, कितना होना चाहिए। मैं अगेन इस टेक्स्ट व्यू के अब इस पे मैं नाम दे देता हूँ टेक्स्ट व्यू 3, चले नेमिंग बाद में आते हैं, ठीक है। नीचे आके मैंने इसका टेक्स्ट साइज जो था वो दे देते हैं, फॉर एग्जांपल नेम, तो यहां पे आ जाएगा नेम, ओके। अगेन ये सिर्फ व्यू है, जस्ट लाइक अ लेबल एंटर, इसमें टेक्स्ट फील्ड नहीं है, टेक्स्ट व्यू है, ठीक है। इसकी जो साइज है टेक्स्ट अपीयरेंस में बढ़ा के मैं कह देता हूँ 14, बहुत छोटी लग रही है मुझे। लेट मी डू फॉर एग्जाम्पल 20 SP, ये 20 SP का टेक्स्ट व्यू आ गया। फिर इसके बाद मैं प्लेन टेक्स्ट, क्योंकि यूजर ने एंटर करना है अपना नाम, तो मैंने प्लेन टेक्स्ट ड्रॉप किया यहाँ पे लाके रख दिया, तो ये आ गया इसके सामने नेम। अब यहाँ पे यूजर एंटर करेगा तो इसकी मुझे नेम एंट्री जो है ऊपर आ गए, आईडी देना बहुत लाजमी है, ठीक है, क्योंकि इसको हम एंटर करेंगे। तो मैंने टेक्स्ट नेम दे दिया इसकी आईडी, उप्स टेक्स्ट NAME। अब ये रीनेम के लिए कंफर्मेशन पूछ रहा है कि भाई वाकई मैं रीनेम करूं, एक मिनट में इसको हाइड कर देता हूं। मैंने कहा यस, इसको रीनेम कर दो, रिफैक्टर, तो ये टेक्स्ट नेम हो गया। आईडी मींस आप जो कंपोनेंट बना रहे हो उसका नाम, कोडिंग के लिए इसी आईडी से अब मैं उसके कोड को पहचानूंगा, ठीक है। इसी तरह से फिर दूसरा टेक्स्ट व्यू उठाया, इसको मैंने रखा यहाँ पे, फिर प्लेन टेक्स्ट उठाया, इसको मैंने इसके सामने रख दिया। इसकी आईडी मैं क्या कर दूंगा, दिस शुड बी फॉर एग्जांपल TXT ईमेल, अगर ईमेल ही देनी है तो मैं ईमेल वाली फील्ड उठा लूंगा, तो ये इससे क्या हो जाएगा, बेहतर हो जाएगी। लेट्स डू दैट, कैंसिल, इसको कर देते हैं डिलीट,
और यहां से ईमेल उठा लेते हैं, ठीक है। उप्स नहीं हुआ, ड्रैग एंड ड्रॉप, मेरा माउस कुछ मसला कर रहा है। आ जा मेरे भाई, इसको उठाया, क्लिक एंड ड्रैग एंड वी ड्रॉप्ड इट हियर। अरे ठीक है, तो ये हमारे पास ईमेल आ गई ऊपर की तरफ, एंड इस कंपोनेंट को उठा के भी मैंने यहां प्लेस कर दी, डन। ये जो टेक्स्ट व्यू था इसको सेलेक्ट किया, इसको मैंने नाम यहाँ पे आके टेक्स्ट के अंदर चेंज कर दिया, फॉर एग्जाम्पल ईमेल, तो हमारी ईमेल बन गई। स्क्रोल डाउन, इसकी भी जो विड्थ थी हमने आई थिंक इफ यू रिमेम्बर लास्ट टाइम 20 SP रखी तो 20 SP कर दी, सिंपल। जो ईमेल फील्ड थी इसको मैंने ऊपर स्क्रोल किया, आईडी में जाके मैंने कह दिया यार मुझे चाहिए TXT EMAIL ईमेल, ताकि मुझे याद रहेगा। मुझसे जैसे ही रीनेम किया तो पूछेगा भाई क्या आप रीनेम करना चाह रहे हो, मैंने कह दिया रीनेम। सो द कंपोनेंट डेवलपमेंट इज एज इजी एज ड्रैगिंग एंड ड्रॉपिंग, मेकिंग श्योर कि हम आईडी चेंज कर रहे हैं। अब नाम का इस टेक्स्ट फील्ड का मैं नहीं कर रहा क्योंकि सिंपल टेक्स्ट फील्ड है, यूजर को डिस्प्ले होगी, मुझे एक्चुअली काम इससे है, तो मैं इसका नेम चेंज करता जा रहा हूं। उसके बाद मैंने इसको कह दिया पासवर्ड चाहिए मुझे, तो मैं एक और टेक्स्ट व्यू उठाया, इधर टेक्स्ट व्यू ड्रॉप किया, इसके ऊपर नीचे यहाँ पे आ जाएंगे, मैंने कह दिया यार इसका जो टेक्स्ट व्यू की जगह पे है वहां पे आ जाने पासवर्ड, तो पासवर्ड आ गया। फिर मुझे यहाँ पे पासवर्ड फील्ड चाहिए, तो ये हजरत पासवर्ड फील्ड मौजूद है, इस पे दो फील्डें दी हुई है उस भाई ने, न्यूमेरिक या टेक्स्ट। हो सकता है आप न्यूमेरिक पासवर्ड पूछ रहे हो, अक्सर होता है ना पिन कोड शुड ओनली बी न्यूमेरिक, लेकिन यूजर को नजर ना आए तो हम न्यूमेरिक भी दे सकते हैं। मैंने कहा भाई पासवर्ड फिलहाल इज्जत वाला ले आओ, इज्जत वाला पासवर्ड आ गया। इस भाई को वापस स्क्रोल किया, इसको सेलेक्ट किया, TXT PASSWORD पासवर्ड, इसकी मैंने आईडी दे दी। रिफैक्टर रीनेम करूं, मैंने कहा यस, मेरे पास कंपोनेंट्स बन गए। इस भाई को सेलेक्ट किया, सॉरी कंट्रोल जेड, इस भाई को दोबारा सेलेक्ट किया, स्क्रोल डाउन, जो इसकी साइज थी इसको भी मैंने 20 SP कर दिया ताकि थोड़ा बड़ा हो जाए, पर ये बहुत ज्यादा बड़ा हो गया, इसका मतलब मैं कंपोनेंट्स को थोड़ा सा इस तरह से आगे कर दिया, इस तरह से आगे कर दिया, ठीक है, ताकि ये तीन अलाइन हो गए, ये तीन पासवर्ड्स बन गए। अब UI आपकी बनना शुरू हो गई, दैट्स ऑल इट टेक्स। नाउ द ओनली थिंग इज ये रेड डॉट्स नजर आ रहे हैं, इफ वी आई सेलेक्ट एनी कंपोनेंट तो उसके ये रेड डॉट नजर आ रहे हैं। वो ये कह रहा है कि भाई कंस्ट्रेंट नहीं किए, कंस्ट्रेंट लेआउट की शर्त है, कंपोनेंट्स आपने प्लेस किए अब उसके कंस्ट्रेंट्स करना कंपलसरी। तो मैंने कह दिया यार नेम था इसको पहले लेफ्ट से कंस्ट्रेंट करो, तो ब्लू डॉट पे हमने क्लिक कर दिया। ओप्स इधर किधर चले गए मेरे भाई, ओके कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड, इस भाई को सेलेक्ट किया, इसको मैंने इसके साथ कंस्ट्रेंट कर दिया, और दूसरा इसको मैंने कंस्ट्रेंट कर दिया इसके साथ, इसको थोड़ा नीचे ले आते हैं। ईमेल को सेलेक्ट किया, इसके साथ बॉर्डर पे स्प्रिंग जगह जोड़ दिया, इसको मैंने इसके साथ जोड़ दिया, ठीक है। ये क्या चीज बन गई, ये अच्छा ये इमेज व्यू का आ गया लाइन, ठीक है। ये लाइन उमूमन होपफुली आउटपुट में नजर नहीं आएगी, तो मैं व्हाइट स्पेस इसका यूज कर रहा हूँ। इसको भी मैंने कंस्ट्रेंट कर दिया, मैंने नेम के साथ रखा, इसको भी मैंने फिर लिंक को जोड़ दिया इसके साथ, और इसको थोड़ा सा हम नीचे करते हुए आई थिंक इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं, और इन दोनों को इसके साथ जोड़ दिया, ये इसके साथ हो गया, ये चीज आ गई इसके साथ, ठीक है। इसी तरह से अब मैंने इसको जोड़ दिया, सॉरी इसके साथ, इसको हमने जोड़ दिया इसके साथ, इसको जोड़ दिया हमने, अरे यार सेलेक्ट सा, ठीक है। तो ये हमारे पास कंस्ट्रेंट्स हो गए एक रेडी। अब अगर मैं नेम को सेलेक्ट करूं तो नेम नॉट वर्टिकली कंस्ट्रेंट, वो कह रहा है कि वर्टिकली कंस्ट्रेंट नहीं है, तो मैं इसको नीचे के साथ कर सकता हूं, लेकिन मैंने कह दिया इसको ईमेल के साथ कंस्ट्रेंट कर देते हैं, और अब इसको उठा के हमने थोड़ा यहाँ पे वापस प्लेस कर दिया, तो ऑटोमेटिकली आपके एडजस्ट हो जाएंगे कंस्ट्रेंट्स, ठीक है। अरे यार यूजुअली ये माउस इतना तंग करता नहीं है, अब की बार मुझे पता नहीं क्यों ये वायरलेस माउस जो है वो तंग कर रहा है बहुत ज्यादा। एंड इफ आई सेलेक्ट दिस, और मैंने इसको ईमेल के साथ कर दिया, और अब मैंने उठा के अपनी पोजीशन पे लिया, नेम को उठाया, ये ऑलरेडी मेरा इस बॉर्डर पे हो गया, इसको उठाया मैंने इस बॉर्डर से कर दिया, इसको उठाया, इसको भी मैंने इस बॉर्डर के साथ कंस्ट्रेंट कर दिया।
ठीक है, तो हमारी कंस्ट्रेंट्स वाले सारे कंप्लीट हो गए। अभी भी जिन पर रेड डॉट रहते हैं तो उनको सेलेक्ट करो, इट विल टेल यू कैन नॉट वर्टिकली कंस्ट्रेंट। ये दो ब्लू हैं, तो एवरी कंपोनेंट हैज टू बी वर्टिकली एंड हॉरिजेंटली कंस्ट्रेंट। तो इसको भी मैं नीचे से कंस्ट्रेंट कर दूंगा यहां पे, तो वो ऑटोमेटिकली कंस्ट्रेंट हो गया, फिर गायब हो गया। माइनस माइनस, इसको उठाया और इसको अपनी जगह पे लेकर आ गया। ये क्यों सेलेक्ट नहीं हो रहा, एक मिनट। यार ये कंपोनेंट जो है ऊपर चला गया, इसको उठाया, इसको मैंने मैन्युअली, ओहो एक्चुअली मेरी इमेज जो है ना वो मसला कर रही है, क्योंकि मेरी इमेज के अंदर वाइट बॉर्डर जो है उसने बड़ा तंग किया हुआ है। इसी तरह से इसको भी उठाया और इसको भी फिर मैंने टॉप के साथ कंस्ट्रेंट करके नीचे ले आया। इसी तरह इसको उठाया, इसको भी मैंने टॉप के साथ कंस्ट्रेंट किया और फिर मैं नीचे लेकर आ गया। ठीक है, सो नाउ होपफुली आपके कंपोनेंट्स बन गए। अब थोड़ा सा इसको आप अलाइन कर दो ताकि अलाइनमेंट इनके आगे पीछे हमें नजर आए। देयर वी गो। सो डोंट वरी अबाउट दीज बॉक्सेस, यहाँ पे सिर्फ नाम नजर आएंगे, ये आपके कंपोनेंट्स एक लाइन में आ गए। इधर हम नेम देंगे, इधर ईमेल एड्रेस आ गई, यहाँ पे हमारा पासवर्ड आ गया, तो कंपोनेंट्स आपके कंस्ट्रेंट हो गए। अभी भी नेम के ऊपर क्या रह गया मेरे भाई, ऑल ओके है, इसके ऊपर क्यों एक एरर आ रहा है, इसके ऊपर क्यों एरर आ रहा है, इसके ऊपर क्यों रेड लाइन नजर आ रही है। अच्छा ठीक ठीक, अब वो एरर दे रहा है कि यार इसकी साइज बहुत छोटी है, टच टारगेट साइज टू स्मॉल, आपने उसकी साइज बहुत छोटी की हुई है। हमने कहा कोई मसला नहीं, हम इसको बड़ा भी कर सकते हैं। इफ यू सेलेक्ट दिस दिस बॉक्सेस यू कैन इंक्रीज द साइज लाइक दिस, एंड इसको हमने उठा के प्लेस कर दिया। तो इसकी साइज बड़ी हो जानी चाहिए, एरर अभी भी क्यों खत्म नहीं हो रहा है यार। कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड, एक मिनट में इसकी साइज को आ जाता हूँ। फाइनली मैं बटन बना देता हूँ एक क्विकली, क्लिंग हेयर, ये बटन आ गया हमारे पास। इस बटन के ऊपर भी मैं BTN लॉगिन और टेक्स्ट के ऊपर भी यस रिफैक्टर कर दो, टेक्स्ट के ऊपर भी लॉगिन कर दिया तो लॉगिन हो गया। ओके होपफुली इट शुड बी लिटिल बिट अंडरस्टैंडेबल। सो व्हाट दिस अलाउज अस टू डू इज डस अलाइन द कंपोनेंट। अब जो थोड़ी प्रॉब्लम मुझे आ रही है वो ये आ रही है कि जब मैं इमेज को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो इमेज का जो वाइट एरिया है ना वो मेरे लिए मसला कर रहा है, तो अगर मैं इसको कम कर दूं तो नाउ इट शुड बी लिटिल बिट बेटर। तो मैंने इसकी साइज ऑलरेडी बहुत ज्यादा रखी थी एंड मैं इसको जरा नीचे ला के रखूँ तो अब मेरे पास कंपोनेंट्स बेटर तौर पर हो जाएंगे। ठीक है, ये फिर हिल गया, इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, और क्यों फिर रहे हैं यार। डन है बटन, तो बटन के ऊपर भी कंस्ट्रेंट नहीं है, तो एक उठा के मैं कंस्ट्रेंट सेलेक्ट हो जाओ। मेरा माउस जो है ना, एक्चुअली आई डोंट नो इज इज माय प्रॉब्लम और व्हाट, दिस नीड्स टू बी कंस्ट्रेंट हियर, दिस नीड्स टू बी कंस्ट्रेंट लाइक दिस, दिस नीड्स टू बी कंस्ट्रेंट लाइक दिस, एंड देन आई विल जस्ट प्लेस देम हियर। ठीक है, तो ये तो सही हमारे पास बन गया। इफ आई सेलेक्ट द नेम, ये भी सही है। ईमेल, अच्छा ईमेल की जो कंस्ट्रेंट है ना वो जरा सी गलत की हुई है, तो इसको भी उठा के मैंने एक्चुअली कर देना है क्लियर कंस्ट्रेंट, एंड मैं इसको उठा के ठीक है। सो होपफुली आई एम अज्यूमिंग फिलहाल नेम ईमेल एंड पासवर्ड हमारे पास रेडी हो गए।
ओके, बट अभी भी ये रेड डॉट्स हैं, ये होने नहीं चाहिए. टच टारगेट साइज टू स्मॉल, क्लिक द बैज फॉर डिटेल्स. सी द आइटम्स एंड्रॉइड मेन हाइट टू 48 dB. अच्छा ठीक है, वो यही कह रहा है कि भाई ये बहुत कम रखी हुई हाइट आपने, टच साइज के हिसाब से सही नहीं है, इसको फिक्स कर देते हैं यहाँ पे. तो ऑलरेडी फिक्स हो गया. मैंने टेक्स्ट ईमेल सेलेक्ट की, टेक्स्ट साइज टू स्मॉल, मैंने इस पे रेड पे क्लिक किया, इसने कहा कि नॉन स्पीकेबल टेक्स्ट, इसको इग्नोर करो. टेक्स्ट साइज जो हमारी है इसको फिक्स कर दो. तो बहुत हद तक ये चीज एंड्रॉइड की अच्छी है कि वो खुद ही सोल्यूशन भी बता देता है कि टेक्स्ट साइज इसकी भी जो है साइज बहुत छोटी हमने बना दी है, इस भाई को भी फिक्स कर दो. तो वो ऑटोमेटिकली हाइट उसकी एडजस्ट कर देगा. एंड लेट्स जस्ट इग्नोर दैट. ठीक है, तो ये मसले खत्म हो गए हमारे पास. जस्ट हैव टू इंश्योर कि सब येलो में हो, मतलब येलो भी ना हो, आगे चल के हम इन येलो को भी खत्म करेंगे, लेकिन रेड खत्म हो जाए ताकि हम कंपाइल कर सकें. रेड इसीलिए थे कि इनकी साइज बहुत छोटी थी, वो साइज बड़ी करने के लिए आप इसी रेड पे क्लिक करके हमने फिक्स कर दिया, उसने खुद ही ओके कर दी साइज. ठीक है, वी कैन कम हियर एंड हम इसकी जो सेटिंग्स हैं, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे था मिनिमम हाइट, वो 48 हाइट उसने खुद ही सेट कर दी. आप मैन्युअली भी मिनी हाइट मिनिमम 48 जो थी वो कर सकते हो. वंस दिस इज डन, नाउ लेट्स जस्ट रन दिस एप्लीकेशन. इन ऑर्डर टू रन दिस एप्लीकेशन वी विल कम हियर. ठीक है, वी विल कम हियर, इट सेज एवीडी. अगर आपने ये इंस्टॉल की हुई है, फैंटास्टिक. इफ यू हैव नॉट इंस्टॉल्ड इट, कम इनसाइड द एवीडी एंड यू विल नीड टू गो इनसाइड दिस क्रिएट वर्चुअल मशीन. वंस आई क्लिक ऑन दिस क्रिएट वर्चुअल मशीन, तो हमसे वो पूछेगा कि भाई कौन सी वर्चुअल मशीन बनाऊ मैं. ठीक है, कौन सी वर्चुअल मशीन बनाऊ मैं. कौन सी वर्चुअल मशीन का मतलब ये होगा कि आपकी जो वर्चुअल मशीन हमें मोबाइल डिवाइस के हिसाब से चाहिए. दिस इज द सिम्युलेटर दैट वी नीड टू रन दिस पर्टिकुलर एप्लीकेशन. ठीक है, मोबाइल सिम्युलेटर जिसे हम कहते हैं. लेट मी कनेक्ट द बैटरी. कहाँ गया? ठीक, सॉरी, तो बैटरी कनेक्ट करनी थी. ओके, सो अब हमसे पूछ रहा है कि भाई मैं जो मोबाइल आप चलाओगे, मोबाइल इम्यूलेटर आपका कौन सा होना चाहिए. मैंने बाय डिफॉल्ट पिक्सेल 4a इंस्टॉल किया हुआ है. ठीक है, अगर आप कोई और कर रहे हो या फर्स्ट टाइम कर रहे हो, तो जब आप पिक्सेल 4a या कोई भी सेलेक्ट करोगे तो ये बेसिकली स्क्रीन साइज के हिसाब से है. तो मैंने फिलहाल पिक्सेल 4a सेलेक्ट किया. मैंने कहा मेरे लिए ठीक है. इफ आई क्लिक ऑन नेक्स्ट तो मुझे ये ओके बता रहा है. लेकिन जब आप पहली दफा इसको इंस्टॉल करोगे, जो ही आप नेक्स्ट करोगे, बल्कि इसमें भी यही चीज की है. फॉर एग्जाम्पल मैं पिक्सेल 4a ये करता हूँ. ठीक है, सो वंस यू कम हियर फॉर द फर्स्ट टाइम, यहाँ पे आपको ना डाउनलोड का एक बटन नजर आएगा. आपको बेसिकली जो API आप मोबाइल पे इस्तेमाल कर रहे हो वो भी अगेन डाउनलोड करनी पड़ेगी. सो यू वुड बी रिक्वायर्ड दैट यू डाउनलोड दिस पर्टिकुलर API. बिकॉज आई हैव ऑलरेडी डन इट, आई डोंट गेट दिस बटन हियर. यूजुअली इन फॉर एग्जाम्पल इफ यू चूज अ डिफरेंट वर्जन ऑफ मोबाइल और API, दिस शुड बी अवेलेबल, बट इस टाइम मेरे पास ऑप्शन नहीं आ रहा. ठीक है, तो जब आप पहली दफा करोगे तो अगेन ये फिर इसके लिए आपको इंटरनेट जरूर चाहिए होगी. सो डू रिमेंबर दैट यू नीड टू इंस्टॉल दिस AVD. ओके, AVD मैनेजर. वंस यू डू इंस्टॉल इट, इट विल रिक्वायर यू टू डाउनलोड अ पर्टिकुलर API फॉर दैट पर्टिकुलर मोबाइल, कंपेटेबल टू दैट पर्टिकुलर मोबाइल स्क्रीन. उसके बाद ही आप इसको रन कर पाओगे. तो अभी मैंने क्योंकि इंस्टॉल की भी है तो मेरे पास नहीं आ रहा, वरना आपके पास डाउनलोड आता. डाउनलोड होगा, फिर इंटरनेट से कनेक्ट होगा, 2-3 मिनट लेगा, 5 मिनट वो डाउनलोड करके फाइल इंस्टॉल करता है, देन नेक्स्ट करेंगे तो मोबाइल आपके पास अवेलेबल हो जाएगा. वंस दैट मोबाइल इज अवेलेबल, देन ऑल यू नीड टू डू इज यू नीड टू क्लिक ऑन दिस बटन हियर एंड देन इट विल गो एंड बिल्ड दिस ग्रेडल बिल्डिंग आ जाएगी आपके पास, और ये आपके पूरे कोड को उठा के बिल्ड करेगा. नाउ ग्रेडल इज बेसिकली रिस्पॉन्सिबल फॉर creating the APK from your source. It will take your XML file, it will take your Java file, and it will process this entire interface and generate an APK. Run the Android emulator and install the application in the Android emulator and run the Android emulator software. Okay? So you see, and then again, you have to be patient. It might take few minutes. So abhi yahan pe wo run kar rahe hain. Gradle is building. ठीक है, कुड नॉट ऑटोमेटिकली रिटर्न ADBD बाइनरी, सम इम्युलेटर फंक्शन विल नॉट वर्क अंटिल कस्टम पाथ टू ADB इज एडेड. देन एक्सटेंडेड कंट्रोल सेटिंग जनरल यूज डेटाबेस लोकेशन, ये आना तो नहीं चाहिए मेरे पास. आई डोंट नो व्हाई दिस इज गेटिंग, लेट मी सी. वी स्टिल लॉन्चिंग कर रहे हैं एंड हियर वी गो. तो नाउ यू सी दिस के हमारे पास मोबाइल इम्युलेटर चल चुका है और उस पर ये इंस्टॉल हो चुका है.
sometimes do wait few minutes or few seconds because it might take few time to load. तो वो emulator को run करेगा, उसमें आपका APK code को execute कर install करके APK run करेगा. It takes few time to be patient with it. And now if you can see my BS software part 3 login application का name आ गया यहाँ पे, फिलहाल ये default में आता है. BS software login app आपकी thumbnail image आ गई and my application is here. Okay. So if I click on this, तो keyboard भी आ जाएगा. My application is running. I can come here and I can write name. Email पे आके I can write email. ठीक है. And password पे मैं अपना password दे दूंगा. Keyboard खत्म किया, मेरे पास login button आ गया. So my simple app is generated that allows me to create a simple login system. Okay. अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट में, दैट माय ऐप इज रनिंग, माय ऐप इज वर्किंग, एवरीथिंग इज ओके. अगर आपके पास AVDA नहीं चल रहा, ये वाला जो AVDA नहीं है, तो फिर हम क्या करते हैं कि यहां से फिर आप अपना डिवाइस को कनेक्ट करते हैं. ठीक है, यू कैन यूज AVD मैनेजर टू कनेक्ट, बट उसके लिए पहले आपको मोबाइल डिवाइस को अपने उसमें करना पड़ेगा. आई विल मेक अ होल डिफरेंट क्लास नेक्स्ट क्लास में, होल डिफरेंट लेक्चर of how you can connect your mobile device with it. Okay? But this is basically what we do when we create the first app. Basic interface, drag and drop kiya, aur hum jo hai constraint layout ko manage karte hain. Is waqt constraint layout ne thoda sa mujhe bhi tang kiya. Ek to wajah ye thi ki maine image ke thumbnail zyada rakha hua tha. Warna basic yahi hota hai ki hum create karte hain aur uske fir hum constraints kar rahe hote hain. Constraint works ke aap usko basically spring attach kar rahe hote ho us component ko layout ke next available borders ke saath. एडवांटेज ये मिलता है कि जब आप उसको सेक्शंस को मूव करोगे तो सीधे उसके बाकी रेलेवेंट सेक्शंस मूव हो रहे हैं, लेकिन वो वाली फाइल मेरे ये वाले मूव नहीं हो रहे, तो थोड़ा सा मेरे कंस्ट्रेंट्स अभी भी ब्रोकन है. आइडिया ये होगा कि अगर मेरी इमेज नीचे आ रही है तो ये वाले भी नीचे आने चाहिए जैसे ये नीचे आ रहे हैं. सीधे ये भी नीचे आ रहे हैं, तो एक कंपोनेंट मेरा एडजस्ट होगा तो ऑटोमेटिकली पूरी स्क्रीन के कंपोनेंट्स एडजस्ट हो जाने चाहिए. तो दैट इज व्हाई समटाइम्स कंस्ट्रेंट लेआउट वर्क्स वेरी एफिशिएंटली. अब यहां पे मैंने इसको एक्चुअली टॉप के साथ कंस्ट्रेंट किया है, इस कंपोनेंट के साथ कंस्ट्रेंट नहीं किया. तो वी कंस्ट्रेंट एक्चुअली अगर मेरी इमेज मैंने शुरू में ही सही कर ली होती तो मैं यहां पे आ जाता. ठीक है, तो होपफुली थोड़ा सा इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा. अब यहां से हाउ वी प्रोसीड, वी गो इन टू अवर जावा कोड. ठीक है, अब जावा में जब हम आएंगे तो बेसिकली मुझे अब इसकी कोडिंग करनी है कि व्हेन आई क्लिक ऑन दिस बटन समथिंग शुड हैपन. So technically what should happen is that you should take your Java content from this and then you paste it or process it. Okay, so what I will do is, if you allow me, okay, very quickly I will try to write a very simple code jisme filhal sirf aapka wo name you read kare aur name ko wo print kare. Okay, in order to do that maine button pe click kiya. बटन पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहां पे हमारे पास इसका एक इवेंट आ जाएगा ऑन क्लिक का, दिस वन. ठीक है, ऑन क्लिक का बेसिकली मतलब ये कि जब यूजर बटन पर क्लिक करे तो उसके नतीजे में क्या चीज परफॉर्म हो. गॉट इट, तो हम बटन को सेलेक्ट करेंगे और मैंने यहां पे नाम लिख दिया रीड नेम का एंड प्रेस एंटर. एज सून एज आई डू दैट बेसिकली दिस विल मीन के मैंने एक मेथड बनाना है जो कि इसको कनेक्ट करेगा, और इसके सामने उसने एरर फेंक दिया कि यार इसमें आपने एक मेथड बताया हुआ है, ऑन क्लिक मेथड डज नॉट एग्जिस्ट. मैंने कहा कोई मसला नहीं है. ठीक है, मैं इसी पे क्लिक करता हूं. ठीक है, एरर पे डबल क्लिक किया तो यहाँ पे उसने कह दिया कि यार ऑन क्लिक मेथड डज नॉट एग्जिस्ट. तो हमें क्या करना है, ऑन क्लिक मेथड बनाना है. हमने कहा ठीक है भाई कोई मसला नहीं, बनाते हैं. जो हुक्म, तो हम आ जाएंगे मेन एक्टिविटी के अंदर. यहां पे आके हम बना देंगे एक अपना मेथड कॉल्ड ऑन क्लिक. तो जावा में इफ यू रिमेंबर रीड नेम मेथड बनाने का तरीकेकार कुछ यूं था. ठीक है, दिस इज जावा. इनसाइड माय जावा फाइल मेन एक्टिविटी. नाउ दिस इज द बैकएंड कोडिंग कि जब मैं बटन पे क्लिक करूं तो मेरे बैकएंड पे वो एक मेथड एग्जीक्यूट करे रीड नेम का. नाउ इफ आई गो बैक इनटू माय एक्सएमएल तो मेरे पास रीड नेम का वो मेथड आ जाएगा. शुड बी अवेलेबल पब्लिक सोर्स
पब्लिक, वो ये कह रहा है कि कॉरेस्पॉन्डिंग मेथड पब्लिक वाइड रीड नेम नॉट फाउंड. ओके, अभी भी नहीं आ रहा, वजह इसके मैंने सिंटैक्स करेक्ट नहीं लिखा. ठीक है, तो ये वही जावा का कोड है, फर्क सिर्फ इतना है कि उसको मैंने एक मेथड पास करना है व्यू का. ठीक है, नाउ व्यू बेसिकली एंड्रॉइड का अपना जो फ्रंट एंड का व्यू है उसका ऑब्जेक्ट है. ये हमें आर्ग्यूमेंट पास करना पड़ता है किसी भी मेथड को एग्जीक्यूट करने के लिए या बनाने के लिए, हमें ये सिंटैक्स यूज करना पड़ता है. पब्लिक वॉइड, ये दोनों चीज हमने जावा में इस्तेमाल की हुई थी. ये मेथड नेम आ गया, आर्ग्यूमेंट लिस्ट हम ब्लैंक करते हैं, लेकिन क्योंकि अभी मैं एक ऐसा इवेंट बना रहा हूं कि जब बटन क्लिक हो तो ये मेथड ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो, तो मुझे उसके लिए व्यू के कोड को देना पड़ता है. अब यहां पे मैं क्या करूंगा, यहां पे हम बहुत सिंपली एक चीज करेंगे जिसको हम कहते हैं टेक्स्ट व्यू का ऑब्जेक्ट बनाया, नेम दे दिया, इज इक्वल्स टू दे दिया, और इसको हमने कहा कि भाई फाइंड व्यू बाय आईडी आर डॉट आईडी डॉट और हमारा है टी एक्स टी नेम सेमी कॉलम. ठीक, ये कोड लिख दिया. अब टेक्स्ट व्यू क्या है? टेक्स्ट व्यू एक प्री डिफाइंड क्लास है जिसके अंदर जो आपने कंपोनेंट बनाया था उसका रेफरेंस आ जाता है टेक्स्ट फॉर्म. उसको हमने वेरिएबल बनाया न्यू और उसको डेटा दिया हमने टेक्स्ट फील्ड का. ठीक है, हमने कहा फाइंड व्यू बाय आईडी. अब यहां पे इन अदर वर्ड्स यू समझो कि व्यू जो है वो कंपोनेंट को रिफर कर रहा है. वो ये कह रहा है कि यार एक कंपोनेंट मैंने बनाया है, लेकिन क्योंकि मैंने बनाया एक्सएमएल में है, ठीक है, क्योंकि मैंने बनाया एक्सएमएल में है तो आपने उसको एक्सएमएल से रीड करवाना, और इसने एरर के एरर जनरेट कर दिए. क्यों भाई, एरर कहां पे बनाया उसने? अच्छा, व्यू की इंपोर्ट स्टेटमेंट नहीं आई है. ठीक है, चले मुझे व्यू को इंपोर्ट करना होगा. ठीक है, तो ये मेरे पास एक एरर आ रहा है. अब इन ऑर्डर टू रिजॉल्व दिस एरर मैंने इस रेड लाइन पे क्लिक किया. यूजली यहाँ पे रेड लाइन आ जानी चाहिए पर वो आती नहीं है, आ नहीं रही, तो यहाँ पे हम क्लिक कर सकते हैं. वरना इस लाइन पे क्लिक किया तो उसने मुझे एक्चुअली हेल्प बता दी कि यार इम्पोर्ट क्लास, मुझे व्यू समझ में नहीं आ रहा कहाँ पर है, इसको रिजोल्व करने के लिए मुझे करना पड़ेगा. तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा. You would note के import android.view आ गया and hopefully मेरा error जो होगा ना वो resolve हो जाना चाहिए. अच्छा, text view भी नहीं है, तो import class text view and error is automatically resolved. ठीक है, okay. मैंने जो example किया था actually शायद उसमें मैंने already import किया हुआ था. So one good thing is about Android Studio is कि वो खुद ही error को resolve करता है. तो व्यू एक बाय डिफॉल्ट हमें देना होगा, लेकिन इसके लिए मुझे एक व्यू का पैकेज भी इंपोर्ट करना है. टेक्स्ट व्यू मुझे देना होगा, उसके लिए मुझे टेक्स्ट विजेट का देना होगा. मैंने लास्ट टाइम किया था वो ऑटो इंपोर्ट हो गया था, आई डोंट नो अभी इस टाइम क्यों नहीं हुए, लेकिन एरर पे क्लिक करके आप रिजॉल्व एरर पे करोगे, फिक्स पे तो खुद ही उसका इंपोर्ट कर देगा. वंस यू डू दैट, दुआ मेरी है कि नाउ दिस शुड वर्क फाइन. ठीक है, तो अब हम क्या कर देते हैं, एक चीज यूज करते हैं टी ओ एस टी टोस्ट डॉट मेक टेक्स्ट, ठीक है, सेमी कॉलन. और टोस्ट बेसिकली एक एंड्रॉइड की एरर मैसेज के तौर पे हम इस्तेमाल करते हैं. ठीक है, तो एंड्रॉइड के ऊपर ही एरर मैसेज के तौर पे आ जाएगा मेक टेस्ट करके. इसको मुझे कुछ आर्ग्यूमेंट देने होंगे. आर्ग्यूमेंट में मैंने दे दिया दिस, और इसको हम दे देते हैं नेम और टी ओ टोस्ट डॉट लेंथ, शॉर्ट ही काफी है. ठीक है, डॉट शो. क्यों भाई एरर क्यों उठा लिया इसने, तो हर जगह पे उसको एरर दे रहा है यार.
toast dot अब आ गया एंड नेम खुल जा सॉरी नेम या इफ आई गिव स्ट्रिंग हेलो कॉमा टी ओ टोस्ट डॉट लेंथ शॉर्ट डॉट शो इस पे एरर आ गया इस पे नहीं आया ठीक है so sometimes it needs a code automatically to write for whatever purpose toast ठीक है so let me just test this और इस string की जगह पे मुझे actually देना है name dot to string I think that should work ठीक है बल्कि नहीं मुझे यहाँ पे देना होगा स्ट्रिंग नेम बल्कि लेट मी क्लोज दिस और जहां पे मैंने नेम लिखा था यहाँ पे स्ट्रिंग आर्ग्यूमेंट आती है हेलो एम ई डबल एस ए जी ई मैसेज मैंने प्रिंट करा दिया सो लेट मी जस्ट टेस्ट इट ठीक है तो मैंने बेसिकली क्या किया हुआ था जो हमने बटन बनाया था उस बटन के ऊपर हमने एक इवेंट लिखा रीड नेम का ठीक है उस रीड नेम को हमने मेन एक्टिविटी में जाके एक मेथड बना दिया रीड नेम व्यू का उसको हमने दिया टेक्स्ट व्यू ये बिल्ट इन एक विजिट है जिसके अंदर जो कंपोनेंट हमने एक्सएमएल में बनाया था ना वो समझो इंपोर्ट करके हमने जावा को देना है तो हमने क्योंकि कंपोनेंट एक्सएमएल फाइल में अलग फाइल में बनाया जावा अलग फाइल है तो यहां से कंपोनेंट भेजना है मुझे इधर तो उसका तरीकाकार ये होता है कि हम टेक्स्ट व्यू एक बनाते हैं उसको वेरिएबल नेम दिया ये क्लास बनी हुई है जावा में प्रीडिफाइंड उसको हमने कंपोनेंट अब हमने कहा कि यार फाइंड व्यू बाय आईडी फाइंड दैट कंपोनेंट जिसकी आईडी आर डॉट आईडी ठीक है ये व्यू का एक ऑब्जेक्ट है उसकी आईडी डॉट टेक्स्ट नेम के नाम से तो वो कंपोनेंट इसके पास आ जाएगा फिर इस कंपोनेंट से मुझे टेक्स्ट को रीड करना है तो हम कहते हैं कि यार एक स्ट्रिंग वेरिएबल बना दिया के एक्स टी नेम इज इक्वल टू ये जो नेम था ठीक है इस नेम को डॉट करो क्या करो गेट टेक्स्ट और उसको कर दो टू स्ट्रिंग में कन्वर्ट नाउ दिस शुड वर्क ठीक है लेट मी ट्राई दिस फर्स्ट एंड एक्सप्लेन इट लेटर ऑन ओके तो ये एंड्रॉइड स्टूडियो मेरा ऑलरेडी चल रहा है मैंने यहां पे आके इस बटन पे क्लिक किया तो अब यहां पे या तो स्टॉप कर सकता हूं यहां पे उसका बटन दिया अप्लाई चेंजेस एंड रीस्टार्ट एक्टिविटी तो मैंने इस पे क्लिक कर दिया तो ये ग्रेडल बिल्डिंग में चला गया और ये क्या करेगा कि इस एप्लीकेशन को दोबारा बनाएगा सेट करेगा और फिर दोबारा इंस्टॉल करके इसको ऐप को रिस्टार्ट कर देगा सो वेट फ्यू सेकंड्स हेलो मैसेज सी दिस तो ये मैसेज यहाँ पे प्रिंट हो गया तो अक्सर एरर आता है कोई चीज ब्लैंक रह जाती है उसके लिए हम मैसेज प्रिंट कराते हैं ज्यादा कॉमन नहीं है लेकिन ये टोस्ट बेसिकली मैसेज कहलाता है कि आप एंड्रॉइड के ऊपर एक छोटा सा मैसेज जनरेट कर रहे हैं सो इफ आई क्लिक ऑन दिस हेलो मैसेज आ गया अब हुआ हमने क्या किया टेक्स्ट फील्ड रीड कराई उसको स्ट्रिंग में सेव कराया लेकिन यहां पे मैंने वेरिएबल दे दिया देना है अभी सिर्फ हेलो मैसेज प्रिंट कराया तो मैं टेक्स्ट नेम दे दूंगा ठीक है बिकॉज दिस रिक्वायर्स अ स्ट्रिंग तो हमने क्या किया नेम ये वाला वेरिएबल उसको कहा गेट टेक्स्ट करो तो जो टेक्स्ट व्यू हमारे पास आया था उस कंपोनेंट में से जाके गेट टेक्स्ट करो जो भी यूजर ने लिखा है जो टेक्स्ट आएगा मुझे नहीं पता वो किस फॉर्म में तो उसको मैंने टू स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया सो कंपोनेंट में जाओ स्ट्रिंग रीड करो या टेक्स्ट रीड करो और उस टेक्स्ट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करो और फिर फाइनली इस पूरी चीज को स्ट्रिंग वेरिएबल के अंदर सेव कर दो और अब उसको मैंने यहां पर प्रिंट करा दिया नाउ इफ आई क्लिक ऑन दिस बटन अगेन तो दोबारा ग्रेडल बिल्डिंग करेगा कोड को रीड करेगा एपीके बनाएगा कंपाइल करने के बाद और यहां पे आके उसको वो रिस्टार्ट करके एप्लीकेशन में डाल देगा लेट मी ट्राई अगेन तो अब जिशान भट्टी प्रिंट कर रहा है यहां पे फॉर एग्जांपल यहां पे मैंने लिख दिया आपकी बार इस सब को हटा देते हैं और मैंने यहां पे कह दिया कि भाई बीएस सॉफ्टवेयर इवनिंग प्रोग्राम ठीक है इसको मिनिमाइज किया लॉग इन पे गए तो बीएस सॉफ्टवेयर इवनिंग मीन्स जो टेक्स्ट मैंने यहाँ पे एंटर किया है मैंने रीड कर दिया और फिलहाल टोस्ट एक टेक्निक है जिसके तहत आप यहीं पे मैसेज जनरेट करा देते हैं
तो यूजली हम एरर मैसेज जनरेट कराने के लिए यहीं पे दे देते हैं कि यार एंटर योर पासवर्ड मस्ट बी फिल्ड, या फील्ड इज मिसिंग, या कैरेक्टर्स इज मिसिंग। तो इस तरह के ये टोस्ट मैसेजेस हमारे पास जनरेट हो जाते हैं वेरी क्विकली, ठीक है। सो व्हाट वी हैव डन नाउ इज दैट जो कंपोनेंट बनाया उसको रीड करने का ये मेथड है, फाइंड व्यू बाय आईडी करके आर डॉट आईडी टेक्स्ट नेम दे दिया, उसको उठा के हमने टेक्स्ट व्यू के कंपोनेंट में डाला। फिर इसी नेम से मैंने गेट टेक्स्ट किया, स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया, और उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने के बाद स्ट्रिंग वेरिएबल को असाइन कर दिया टेक्स्ट। ये तो सिंपल आउटपुट देने के लिए, इसका सिंटैक्स यही है, टेक्स्ट मेक टेक्स्ट, दिस मींस जो अभी करंट रनिंग एप्लीकेशन है उसी के अंदर भाई टेक्स्ट नेम जो वेरिएबल टेक्स्ट आया तो वो करो, लेंथ शॉर्ट तो वो छोटा सा मैसेज आया, लेंथ लॉन्ग तो वो लॉन्ग कर देगा आपको। डॉट शो मींस कि ये बनाने के बाद उसको विजिबल कर दो स्क्रीन के ऊपर, तो जो ही मैं रीड पे क्लिक करूंगा ये यहां से रीड करेगा, टेक्स्ट शो में रीड कर दिया। तो हमारी सिंपल फर्स्ट लॉगिन एप्लीकेशन बन गई है मेरे भाइयों, ठीक है। उम्मीद है कि थोड़ा बहुत यहां तक आपको समझ में आया गया होगा और आपने फॉलो किया होगा। फिर भी एनी क्वेश्चन एनी कंफ्यूजन रही तो ये आपकी पहली एप्लीकेशन बनाने के बाद मुझे जरूर आपने बताना है। एवरी स्टूडेंट हैज टू क्रिएट दिस एप्लीकेशन, मुझे नीचे इसके कमेंट्स में पोर्टल पर जाके आपने इसके स्क्रीनशॉट्स अपलोड करने हैं पीडीएफ बना के। ये असाइनमेंट में आपका पहला टास्क बन चुका, अंडरस्टैंड, ठीक है। सो लीव योर कमेंट्स नीचे जो मैं वीडियो अपलोड करूंगा वहां पे भी, एनी प्रॉब्लम एनी इश्यूज यू आर हैविंग और एनीथिंग यू डोंट अंडरस्टैंड लेट मी नो, और अगर आपने बना ली है तब भी कमेंट करो कि सर हमने बना ली, फैंटास्टिक हो गया, एक्सीलेंट काम हो जाएगा, ठीक है।